हेलो एवरीवन। हिंदी एजुकेशन पॉइंट यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इस चैनल के माध्यम से आपको यूकेएसएससी और यूकेपीएससी की न्यू अपडेट से आपको अवगत कराया जाता है। साथ ही यूकेएसएससी यूकेपीएससी के हिंदी ग्रामर सिलेबस से रिलेटेड आपको डिटेल और एमसीक्यू सीरीज प्रदान की जाती है। उसके साथ ही करंट अफेयर और इंडियन हिस्ट्री आदि से इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप कह सकते हैं या आपके लिए हेल्पफुल वीडियो यहाँ पर प्रदान की जाती है। तो प्लीज़ चैनल से जुड़ें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो आज की जो यूकेएसएससी की अपडेट है वो 11 नवंबर यानी कि कल की है, तो उसके विषय में जानते हैं। इसमें आयोग की विज्ञप्ति संख्या इतने के दौरान 27 जुलाई 2020 में विभिन्न विभागों के व्यक्तिक सहायक आशुलिपिक के रिक्त पदों पर भर्ती हेतु विज्ञापन जारी किया गया था। अर्थात आप समझ सकते हैं 2024 जाने वाला है, लेकिन ये आज परिणाम आ रहा है 2020 में जो पद विज्ञापन जारी हुआ था उसका। इन पदों के लिए आयोग द्वारा 16-17 मार्च 2021 को कुल 3 पालियों में ऑनलाइन लिखित प्रतियोगी परीक्षा आयोजित की गई थी। 2020 में फॉर्म भरे गए, 2021 में इनकी परीक्षा की गई। इसका परिणाम आया 15 जुलाई 2021 को और उसके बाद 648 अभ्यर्थियों की टंकण एवं आशुलेखन परीक्षा हेतु औपबंधिक शीर्षता सूची आयोग की वेबसाइट पर जारी की गई, जिसके पश्चात दिनांक 25 अक्टूबर से 27 अक्टूबर 2021 तक टंकण एवं आशुलेखन परीक्षाएं आयोजित की गई। टंकण व आशुलेखन परीक्षा में अहर पाए गए अभ्यर्थियों की चयन संस्तुतियां आयोग द्वारा विभिन्न तिथियों व संबंधित विभागों को प्रेषित की गई। वर्तमान में अवशेष रिक्त पदों पर भर्ती हेतु माननीय उच्च न्यायालय उत्तराखंड में याचिका संख्या इसके दौरान, जिसमें माननीय उच्च न्यायालय नैनीताल द्वारा अवशेष पदों पर चयन की कार्रवाई पूर्ण किए जाने की दिनांक 5/9/2024 को पारित निर्णय के अनुपालन में आशुलिपिक व्यक्तिक सहायक के अवशेष पदों के सापेक्ष टंकण एवं आशुलेखन परीक्षा हेतु औपबंधिक शीर्षता सूची आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित की जा रही है। अर्थात आप समझ सकते हैं पहले भी ये परीक्षा टंकण और आशुलेखन हो चुकी है, लेकिन किसी ने कौन है, ये नीतिका सिंह व बनाम उत्तराखंड द्वारा इसमें जब वहाँ पर हाईकोर्ट में दायर किया गया रिट, तो उसके बाद इनको एक अवसर जो शेष पद थे उस अवसर पर उस शेष पदों पर इसमें दोबारा से आशुलेखन और टंकण परीक्षा आयोजित की जा रही है, जिसके लिए मेरिट औपबंधिक श्रेष्ठता सूची मतलब उसके लिए जो मेरिट कट ऑफ जारी की गई है, तो उसमें सम्मिलित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि टंकण एवं आशुलेखन परीक्षा 10 दिसंबर 2024 से प्रस्तावित है मतलब लोगों को पहले अवेयर किया जा रहा है। टंकण एवं आशुलेखन परीक्षा हेतु समय व स्थान की जानकारी शीघ्र ही प्रत्यक्ष आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। देखिए 2020 में विज्ञापन आया, 2021 में परीक्षा हुई, उसके बाद कुछ लोगों का आशुलेखन और टंकण वगैरह होके उसके बाद कुछ शेष पदों पर जिनका मार्क्स बहुत अच्छे आए थे, जिन्होंने क्वालिफाई किया था, तो उन्होंने वहाँ पर रिट दायर की, जिस वजह से क्या है कि और उन शेष पदों पर उन लोगों की परीक्षा, उन लोगों का आशुलेखन और टंकण हो रहा है जिन्होंने 2021 में परीक्षा दी थी। ठीक है, 2021 में परीक्षा दी थी, 2024 में उनका दोबारा से शेष पदों पर टंकण हो रहा है। ये अच्छी बात भी है। जो लोग इस प्रतीक्षा में होंगे या जो कुछ पॉइंट से रुके होंगे, तो उसमें लिस्ट काफ़ी लंबी है। आप इसको यूकेएसएससी की वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं, इसमें नाम है। और ये अपडेट है 11 नवंबर यानी कि कल की। तो उन लोगों को जो 3-4 सालों से इसकी प्रतीक्षा कर रहे थे, उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप अपने अंतिम लक्ष्य की ओर बढ़ें और इस परीक्षा को भी हल करके इसमें सफलता प्राप्त करके अपने सपने को साकार करें। तो इसी शुभकामना के साथ इस वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।